तेज रफ्तार से दौड़ती एक विंटेज मकलारेन। रमेश, जिसे रफ्तार से प्यार था और डर से कोई वास्ता नहीं। उसके बगल में बैठी थी जेनिफर ब्राउन, उसकी मंगेतर, जिसे आज इस सफर में कुछ ठीक नहीं लग रहा था। थोड़ा धीरे चलाओ रमेश, जेनिफर की आवाज में डर था। लेकिन रमेश वो सुनने वालों में से नहीं था। रास्ता लंबा था, खामोशी भारी, और उसी खामोशी को तोड़ने के लिए जेनिफर ने एक कहानी सुनानी शुरू की। एक कहानी जो एक टाइपराइटर से जुड़ी थी। चार्ल्स, एक साधारण लेखक जिसने बेकर स्ट्रीट की एक पुरानी दुकान से एक सेकंड हैंड टाइपराइटर खरीदा। उसे नहीं पता था कि वो मशीन सिर्फ शब्द नहीं टाइप करती, वो जिंदगियां लिखती है। चार्ल्स ने पहली रात जैसे ही टाइप करना शुरू किया, उसकी उंगलियां रुक गईं, क्योंकि टाइपराइटर अपने आप चलने लगा। कागज पर लिखा गया, वुड्सविला, 7 जुलाई 1908। चार्ल्स डर गया, लेकिन असली डर तब शुरू हुआ जब अगली सुबह वो पूरा पन्ना अपने आप भर चुका था।